हेलो एवरीवन, वेलकम बैक अगेन अ न्यू ब्लॉग। मेरा नाम अभय एंड आप देख रहे हैं शॉर्ट यूट्यूब चैनल। भाई एक लंबे गैप के बाद, बोले तो एक लंबे समय के बाद फिर से आ गया हम मोटो ब्लॉग पे। एंड आज के इस मोटो ब्लॉग में थोड़ी से विलेज एरिया को एक्सप्लोर करेंगे। बोले तो आपको कुछ विलेज एरिया का नज़ारा दिखाएंगे जो कि मैंने पहले वाली ब्लॉग में डाली हुई थी, तो ज़्यादा टाइम उसमें एक्सप्लेन नहीं किए थे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं एंड फटाक से चलते हैं। एंड ब्लॉग को लाइक कर देना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। भाई देखो हमारे यहाँ का ये प्यारा सा व्यू आ रहा है ना। तो और इधर देखो भाई, हर इधर भाई ग्रीनरी एंड इधर ब्राउनरी, दोनों एक साथ है भाई। वो आउट पसंद भाई गॉड। भाई पता नहीं हम लोग की टाइम कब आएगा भाई, कब जाएंगे हम लोग नेपाल बद्रीनाथ। ओह शिट मैन। चलो भाई, पिछले बार दिन नहीं गए थे अच्छे से, एंड इस बार भाई आपको अच्छे से व्यू दिखाएंगे। टेंशन मत लो, विलेज व्यू जस्ट इंजॉय करो भाई। यही मतलब विलेज में यही एक इशू है कि रोड, खैर कोई बात नहीं। देखो बच्चे लोग पढ़कर आ रहे हैं वापस, क्योंकि हमारा टाइम जब था तो हम लोग भी ऐसे ही बचपन में पढ़ने जाया करते थे। एंड भाई लोग का भी टाइम चल रहा है। भाई आप लोग भी सोच रहे होंगे कि मतलब आज अचानक से विलेज, यानी विलेज में राइड करने का कोई कारण नहीं। मैं आप सभी को बस एक ही चीज़ बोलूँगा, क्योंकि भाई रोड पे जो है बहुत ही ज़्यादा भीड़ है। एंड आज स्पेशल जो मकर संक्रांति है हमारे यहाँ का, जिसके कारण से भाई रोड पे इतना ज़्यादा भीड़ है, जिसकी वजह से मैं उधर राइड नहीं कर सकता। भैया जी मुझे भी इधर जानी है। ओए ओए ओए। तुझको ये भाई, ये रूट को मैं बड़े दिन से सोच रहा था, इधर से एक बार बाइक लेकर चलनी है। ये हुई ना ऑफ रोड भाई। भाई पता नहीं क्यों, मतलब ऑफ रोड करने का बड़ा ही मन कर रहा है। खड़ा होकर चलाने में बहुत मजा आ रहा है भाई। ओहो हाँ भाई, नेपाल वाली फीलिंग इधर आ रही है भाई। रियल बताए तो मैं तो उधर नेपाल में कब से सोच रखा हूँ कि भाई खड़े होकर ही चलाऊंगा बाइक ज़्यादातर। जाम दे दो क्या भाई, जाम तो ऑलरेडी लगा पड़ा। भैया लोग पीछे खड़े थे एंड मैं बीच में घुसेर कर निकाला था। बस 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 बहुत है मेरे लिए भाई।
भाई हमारी ब्लॉग यहीं पे खत्म होती है। एंड अगर आपको अच्छी लगी हो तो ब्लॉग को लाइक कर लेना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना भाई, और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए हो, और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो भाई जाओ और इंस्टाग्राम पे फॉलो करो। तो चलो मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।